क्या आपने कभी मरा हुआ पेड़ के बारे में सुना है जो बाहर से मरा हुआ लगता है लेकिन अंदर से जिंदा होता है? जी हाँ, ये कोई जादू नहीं बल्कि हकीकत है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। फैक्ट नंबर 1, इस पेड़ का नाम है पोंगामिया, जिसे कई गाँव में अमरूद का पेड़ कहा जाता है क्योंकि इसके पत्ते अचानक से होकर गिर जाते हैं और कुछ हफ्ते बाद नए उग जाते हैं, जैसे किसी ने रीसेट बटन दबा दिया हो। वैज्ञानिक ने पाया है कि ये पेड़ अंदर से जिंदा रहता है। उसकी जड़ें और तना हाइड्रोजन बनाते हैं जो मिट्टी को उपजाऊ रखती है, और सबसे मजेदार बात, ये पेड़ जमीन के अंदर से पानी खींचकर खुद को जिंदा रखता है। तो अगली बार जब कोई पेड़ मरा हुआ दिखे तो समझ जाना यही पेड़ है। ऐसे वीडियो के लिए लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।